हेलो मम्मीज़ एंड डैडीज़, वेलकम बैक टू हेल्थ एंड केयर। हर साल सैकड़ों बच्चे सर्दी और खांसी से बीमार होते हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है। और इसी वजह से न्यूबॉर्न बेबीज़ में कॉमन कोल्ड और कफ के साथ साथ वायरल इन्फेक्शन का भी खतरा ज़्यादा होता है। एक तरीके से खांसी होना अच्छी बात है, क्योंकि बेबी के रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन होने की वजह से बलगम जमा होने लगता है। खांसी इसे साफ करने में मदद करती है। कभी कभी खांसी बेबी के बड़ी बीमारियों के बारे में भी महत्वपूर्ण संकेत देती है। एक बच्चे की खांसी का मतलब बहुत अलग हो सकता है। इसमें सबसे बुरी बात ये होती है कि हम अपने बेबी से ये नहीं पूछ सकते कि उसे क्या प्रॉब्लम हो रही है या उसे किस तरीके की तकलीफ़ हो रही है। पिछले वीडियो में हमने जाना था कि बच्चों में खांसी क्यों और किस वजह से होती है, और खांसी के अलग अलग तरीक़ों के बारे में भी जाना था। साथ ही मैंने आपको ये भी बताया था कि बेबी के खांसी के दौरान कब आपको टेंशन नहीं लेना है और बेबीज़ में कौन से साइन नज़र आते ही आपको बेबी को डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसे ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें न्यूबॉर्न बेबीज़ और छोटे बच्चों में होने वाले खांसी के बारे में सारी जानकारियाँ दी गई है। खांसी से रिलेटेड छोटी छोटी बात से लेकर बड़ी प्रॉब्लम तक की सारी डिटेल्स आपको उस वीडियो में मिल जाएगी। इस वीडियो में मैं कुछ होम रेमेडीज़ बताऊंगी जो कि खांसी में काफ़ी असरदार साबित होती हैं। ये सारी चीज़ें मैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। मेरे बेबी के खांसी को लेकर मैंने काफ़ी सारी चीज़ें एक्सपीरियंस की हैं, उसी बेस पे मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। बेबीज़ में खांसी होने के बहुत से रीज़न होते हैं। उसमें सबसे पहला है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन की वजह से या फिर किसी ऐसे पर्सन के कांटेक्ट में आने से जिसे कि पहले से ही सर्दी खांसी हो, तो उसकी वजह से बेबी को इन्फेक्शन हो जाता है और उसे खांसी होने लगती है। एलर्जी के वजह से भी खांसी हो सकती है। अगर बेबी को किसी चीज़ से एलर्जी है तो भी उसकी वजह से उसे खांसी हो सकती है। इसके अलावा स्मोक और पॉल्यूशन के वजह से भी बेबी को खांसी होने के चांसेस होते हैं। बहुत ही रेयर केस में ऐसा होता है कि खांसी एक बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है, जैसे कि अस्थमा, ब्रोंकाइटिस या फिर निमोनिया। खांसी के ट्रीटमेंट में खांसी के साथ साथ खांसी किस वजह से हो रही है ये जानकर उसके रूट कॉज को ट्रीट करना भी बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। नहीं तो ऐसा होगा कि खांसी आने पर आप बेबी को खांसी की दवा देकर उसकी खांसी को तो दबा देंगे, लेकिन उसका रूट कॉज वैसे ही रहेगा और फिर कुछ दिनों बाद बेबी को वापस से खांसी हो जाएगी और बेबी को फिर से सारी प्रॉब्लम वापस से झेलनी पड़ेगी। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि खांसी के साथ साथ आप खांसी की वजह को भी पकड़ें और एक्चुअल में किस वजह से खांसी हो रही है ये जानकर उसके रूट कॉज को ट्रीट करें। अगर बेबी को किसी इन्फेक्शन की वजह से खांसी हो रही है तो आपको खांसी के साथ साथ इन्फेक्शन को भी ट्रीट करना चाहिए, ताकि इन्फेक्शन भी ठीक हो जाए और बेबी को वापस से खांसी ना हो। अब जानते हैं कुछ होम रेमेडीज़ जो बेबी को खांसी में राहत दिलाने में काफ़ी असरदार होती हैं। बेबी के खांसी के शुरुआती दिनों में अगर आप घरेलू उपचार करेंगी तो आप देखेंगी कि बेबी की खांसी घर पर ही ठीक हो जाएगी। आपको उसे डॉक्टर के पास ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घरेलू उपचार करते वक्त आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि हर रेमेडी हर बच्चे पे अप्लाई नहीं होती है। डिफरेंट रेमेडी डिफरेंट बच्चे पे अप्लाई होती है। अकॉर्डिंग टू यूर बेबी, जो आपके बेबी को सूट करे, जो रेमेडी आपके बेबी पे असरदार हो, वो रेमेडी आप ट्राई कर सकती हैं। सबसे पहला और सबसे इफ़ेक्टिव रेमेडी है ब्रेस्ट मिल्क। ब्रेस्ट मिल्क में एंटीबॉडीज़ कंटेंट होते हैं जो कि बेबी के बॉडी में इम्यूनिटी को बिल्ड करने का काम करते हैं, ताकि बेबी की बॉडी जर्म्स, वायरसेस और बैक्टीरिया से लड़ सके। खांसी के दौरान बेबी जितनी बार चाहे उसे ब्रेस्ट मिल्क या फार्मूला मिल्क देती रहें। दूसरी रेमेडी है सरसों के तेल से मसाज। ये मेरा सबसे फेवरेट और बेस्ट रेमेडी है। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए कच्ची घानी का सरसों का तेल, लहसुन और अजवाइन। एक पैन में सरसों का तेल गरम करें, फिर उसमें कुछ लहसुन की कलियां और थोड़ा अजवाइन डालकर उसे पकाएं।
इसे तब तक पकाएं जब तक लहसुन का कलर डार्क ब्राउन ना हो जाए। इसके बाद इसे ठंडा कर लें और किसी कंटेनर में रख लें। इस तेल से आप बेबी की मसाज करें। मसाज के वक्त तेल को थोड़ा गर्म कर लें। तेल गुनगुना रहेगा तो उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा बेबी को। मसाज करने के बाद बेबी को कपड़े से कवर कर दें और उसे 1 घंटे के लिए छोड़ दें। जहाँ बेबी हैं वहाँ एसी या पंखा ना चलाएं। बाहर की हवा भी बेबी को ना लगने दें। इससे ये फ़ायदा होगा कि सरसों के तेल से बेबी के पूरे बॉडी में गर्माहट पैदा होगी, जिससे उसका म्यूकस पिघलेगा और बॉडी से बाहर निकल जाएगा। इससे बेबी के सर्दी और खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। अगर इस तेल से आप बेबी की डेली मसाज करेंगे तो आप देखेंगे कि बेबी को बहुत कम सर्दी और खांसी होगी पहले के मुकाबले। खांसी के दौरान आप बेबी को जितना हो सके लिक्विड दें। आप बेबी को टोमेटो और गार्लिक का सूप दे सकती हैं। लहसुन में ऐसे प्रॉपर्टीज़ होते हैं जो कि बॉडी के इम्यून सिस्टम को बूस्ट करते हैं और साथ ही सर्दी खांसी को कम करने में भी काफ़ी मदद करते हैं। बेबी को आप कोई भी सूप दे सकती हैं, बस उसमें लहसुन डाल दें। इन दिनों बेबी को थोड़ा गर्म पानी ही पिलाएं, क्योंकि खांसी की वजह से बेबी के गले में दर्द होता है और खराश भी होती है। गर्म पानी पीने से बच्चे को गले के दर्द से राहत मिलेगी, साथ ही गले का खराश भी कम होगा। इसके अलावा आप उसे तुलसी का काढ़ा भी दे सकती हैं या फिर हल्दी वाला दूध भी पिला सकती हैं। अगर आपका बेबी 6 महीने से 12 महीने के बीच में है तो आप उसके लिए एकदम थोड़ी सी मात्रा में हल्दी का यूज़ करें। हल्दी को दूध में डालकर उबाल लें और गुनगुना हो जाने पर बेबी को दिन में 2 बार पिलाएं। अगली रेमेडी है स्टीम। आप बेबी को स्टीम भी दे सकती हैं। इससे भी बेबी को काफ़ी फ़ायदा होता है सर्दी खांसी में। बेबी को स्टीम कैसे देनी है और किस तरीके से देनी है, ये मैंने मेरी पिछले वीडियो में पूरी डिटेल्स में और बारीकी से बताया है, तो आप उसे ज़रूर देखें। आपको उसका सारा प्रोसेस पता चल जाएगा। अगली रेमेडी है देसी घी की। देसी घी को गरम करके उसे बेबी के टॉन्सिल्स पर लगाएं। ध्यान रखें घी ज़्यादा गर्म ना हो, उससे बेबी की स्किन जल सकती है। घी को हल्का गुनगुना रखें। बेबी के टॉन्सिल्स शायद आपको नज़र ना आए, आप उसके गले पर घी लगा दें, इससे भी काफ़ी फ़ायदा होगा। इसके साथ ही आप कुछ बॉडी पॉइंट्स पर भी घी लगा दें, जैसे कि हाथ का तलवा, पैर का तलवा, छाती और पीठ। रात को सोने से पहले बेबी को इस पॉइंट पर गुनगुना घी लगा दें और उसे कवर करके सुला दें। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा दिख जाएगा बेबी की सर्दी और खांसी में। होममेड तुलसी सिरप। इस सिरप को बनाने के लिए आपको चाहिए कुछ तुलसी के पत्ते, अदरक और शहद। तुलसी के पत्तों को क्रश करके उसका जूस निकाल लें। अदरक को भी क्रश करके उसका जूस निकाल लें। अब अदरक का जूस, तुलसी का जूस और शहद को एक साथ मिक्स कर लें। दिन में 2 से 3 बार बेबी को ½ टीस्पून पिलाएं। तुलसी का पत्ता काफ़ी बेनिफिशियल होता है। इससे बेबी को खांसी से राहत दिलाने में काफ़ी हेल्प होगी। शहद सूखी खांसी को नरम करने में काफ़ी असरदार होता है। बच्चों की खांसी को शांत करने के लिए आप 1 चम्मच शहद बेबी को पिला सकती हैं। ये रेमेडी 1 साल से बड़े बच्चों पर ही ट्राई करें, क्योंकि 1 साल से छोटे बच्चों को शहद नहीं देना चाहिए। अगली रेमेडी है हल्दी का पेस्ट। इसको बनाने के लिए आपको चाहिए हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को पानी के साथ मिक्स करें और थोड़ा गर्म कर लें। उसके बाद इस पेस्ट को बेबी के छाती पे, उसके माथे पर और पैरों पर लगाएं। हल्दी की गर्मी बलगम को सोखने में काफ़ी मददगार होती है और खांसी से राहत दिलाने में भी काफ़ी असरदार होती है। अगर बेबी को सूखी खांसी है तो कोशिश करें कि उसके आसपास की हवा में नमी हो। रूखी हवा से बेबी को प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए उसे रूखी हवा से बचाएं। फ्रेश हवा बेबी को राहत दिलाती है, इसीलिए बेबी के आसपास हो सके तो फ्रेश हवा रखें, वरना ना रखें। नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ही बेबी बहुत अच्छा होगा। अगर बेबी को स्मोक या पॉल्यूशन की वजह से खांसी है
तो उसके लिए उसे गुड़ खिलाएं। गुड़ स्मोक और पॉल्यूशन जैसे हवा से होने वाले एयर इन्फेक्शन को कम करने में हेल्प करता है, जिससे बेबी को खांसी से राहत मिलेगी। ये थे कुछ होम रेमेडीज़। इन घरेलू उपचार को ट्राई करते हुए ये चीज़ का ध्यान रखें, दवाओं के मुकाबले होम रेमेडीज़ थोड़ा धीरे असर करती हैं। जैसे ही आपको लगे कि बेबी को सर्दी खांसी की शुरुआत हो रही है, आप तुरंत घरेलू उपचार शुरू कर दें। 2 से 3 दिन में आपको उसका असर दिख जाएगा। अगर कभी ऐसा हो कि सारी होम रेमेडीज़ ट्राई करने के बाद भी बेबी की खांसी कम नहीं हो रही है, या फिर 7 दिन से ज़्यादा बेबी को खांसी है, तो आप बिल्कुल भी वेट ना करें और बेबी को तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं। इसके अलावा अगर बेबी को खांसी के साथ साथ सांस लेने में भी तकलीफ़ हो रही है, उसे ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है, तो भी आप तुरंत डॉक्टर से बात करें। इस वीडियो में बताए गए होम रेमेडीज़ के अलावा अगर आपके पास कुछ और रेमेडीज़ हैं तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, ताकि मेरे साथ साथ बाकी पेरेंट्स को भी वो पता चल सके। आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय।